हे प्रभु। ये बजाज डिस्कवर, इसके हेड से साउंड आ रहा है, नॉइज़ आ रहा है, जबकि इसका कैम चेन और टेंशनर दोनों ठीक है। तो मुझे इसके रोकर आर्म में डाउट लग रहा है। ये इसका साफ्ट, तो रोकर आर्म को बाहर निकालते हैं और देखते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या है। ये यहाँ पे होता है ऐसा छोटा छोटा पिन जैसा बेरिंग, जो कि इससे बाहर निकल गया है, जिसके कारण ये नॉइज़ कर रहा था। तो मेरे पास है ये न्यू रोकर आर्म, पुराने वाले को रिप्लेस करते हैं और इसको डालते हैं यहाँ पे। तो एक रोकर आर्म यहाँ पे और दूसरा दूसरे साइड में बैठेगा। और इस रोकर आर्म में एक छोटा एक बड़ा साफ्ट होता है, उसको डालते हैं। तो अब रोकर आर्म को एक बार चेक कर लेते हैं। ये नीचे ऊपर मूव होना चाहिए और ये मूव हो रहा है, ठीक है ये। और लास्ट में रोकर पिन को सेट करेंगे और गाड़ी को स्टार्ट करते हैं।